हेलो, हु स्पीकिंग? हेलो, एक बार ऑफिस में आइए, एक कॉल फेस करना है। और हाँ, अभिषेक को भेज दीजिए। हाँ हाँ चरण जी, यस, द कॉल केम इन द ऑफिस लाइन एंड इट वॉज समवन क्लेमिंग टू बी माय फ्रेंड, बट दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट। व्हाट द पर्सन सेड वॉज, apparently a girl called Reena Bardhan is missing for the last 3 years and it could be a conspiracy planned by her mother and her driver. Victor Banerjee's wife? Yes, Victor Banerjee, CEO of Sky Entertainment. And at the moment, you just follow the wife and the driver. And no direct question. These are influential people connected with the media. And I don't want any unnecessary negative publicity. Is that understood? Yes, sir. And Abhishek, follow the lead to the call also. Sir. क्या करेगा मैं ड्यूटी में हूँ मैं। सुन, बंकस मत कर तू। हाँ नहीं, तू फोन रख, मैं बाद में बात करता हूँ। फीस तो देना पड़ेगा ना। क्या फीस? अरे कल तो फीस दिया। अरे रोज रोज फीस देगा मैं? तू क्या समझती है मैं नोट छपने का मशीन है? जब मशीन का मालिक बच्चा पैदा कर रहा था तब याद नहीं था? सारा पैसा अपने रान के पीछे खर्चा करेगा क्या? अरे कुछ अपने बच्चों के लिए भी रख, समझा? फोन रख, तू फोन रख। साली पूरा स्टेट बैंक खा लेगी ना, तब भी तेरी भूख नहीं मिटेगी। तुम दोनों मिलके ना मेरी गांड मार रहे हो, हाँ? तुमको अपने झुग्गों से फुर्सत नहीं है और उसको अपने बच्चों की फीस दे दे के, और क्या बोलेगा मैं? क्या अब फोन रखती यार? आजकल तो बहुत हो रहा है। हाँ पंख निकला है तो उड़ेगा नहीं। हाँ ले ले, दारू पी, खाना तो कुत्ता भी खाता है। चल धंधा कर ले। अपना मारे मेड की, बेटा तीरंदाज। पक साला, गोली मत चला ना। ए रामचरण, क्या लड़की की तरह छुप रहा है? चल सरेंडर कर भोसड़ी के। तू निकलेगा या बजाओ तेरी दुल्हन को।
गोली मत। ये क्या हो रहा है? नीति ये रहा कारा? मामा, दे आर द पुलिस। अभिषेक चटर्जी, क्राइम ब्रांच। We have a warrant for your arrest. What? Are you insane? Arrest for what? What have I done? Mama, do you know who I am? Do you know who my husband is? Neeti, Baba ke phone karo. Okay, Mama. Call your dad for God's sake. You can't just arrest me. What have I done? Ma'am, your driver Ram Charan has confessed about your plot to murder Reena, your daughter. What? Are you mad? Why will I kill my own daughter? Ram Charan is lying. Stop! Stop! Hello? You can't arrest because of what he says. Neeti, Baba ke phone karo. Call the police. Chalna. Neeti, ami pouche gachi. Don't worry. I'm here. Victor, what's happening? Victor, stop them. They can't arrest me. They're saying Ram Charan says something. Call the lawyer. Chalo. Victor, chalo. Kishani Banerjee, the wife of media baron Victor Banerjee, was arrested earlier in the day. The police are claiming it is a high-profile murder case that they have unearthed by chance. Early reports suggest that Ishani has been arrested on the testimony provided by her driver, Ram Charan. He is claiming that he has killed Ishani's daughter at her behest. Ishani Banerjee is a former HR consultant and media executive. In 2007, she co-founded Sky Media with her husband, Victor Banerjee, where she took on the role of a CEO. In 2009, she resigned from the company and later sold her stake in it. In March 2009, Chairman and Chief Strategy Officer Victor Banerjee and founder cum CEO Ishani Banerjee left their management roles at Sky Media, selling their stakes in it. We have breaking news that Ishani Banerjee has been taken to Bandra Court, and we are going live this moment to our correspondent. There is a total pandemonium at the Bandra Court, where Ishani Banerjee and her driver Ram Charan are being presented. The court has ordered 7 days remand for both accused. As you can see on the screen, Shut up. The police are here. Reena Bhattan murder case e Ishani Banerjee praktun shami Shadab Kapoor ke aaj Mumbai niye jaa hocche jikkashabad korar jonno. News is just coming in that Shadab Kapoor, Ishani Banerjee's second husband, has reached Mumbai airport, and we have breaking news that he will be taken directly to Bandra Court. पे करके रोना क्यों रे? क्यों रे, अच्छा नहीं लगा? ये रोना धोना बंद कर। मना किया ना रोने से? चाचा। ये चाचा क्यों रे? हाँ, बाप बोल बाप। तेरी माँ से शादी किया कि तेरी ले सकूं? बोल बाप, बोल बोल बाप, बोल बोल बाप, बोल बोल बाप, बोल बाप, बोल बाबा। ए, रोना धोना एकदम बंद, रोना धोना एकदम बंद कर। और किसी के सामने मुंह खोली ना तो माँ और बेटी दोनों को। 19 साल की नाबालिग लड़की, उसके ऊपर से स्लीवलेस गंजी, इस तरह से खुले खुले कपड़े पहन के क्यों घूमती है? एक बार भी अपने शरीर की तरफ देखी है?
मच्छर के काटने की वजह से काले काले दाग हो गए हैं। जब 5 लोग तुझसे सवाल करेंगे कि ये दाग कैसे आए, तब क्या जवाब देगी तू? और वो कोलकाता वाला लड़का, क्या नाम है उसका? हाँ, विभाष, बड़ुआ के घर पे किराए पे रहता है। उसके साथ इतनी बातें करने की क्या जरूरत है? मोहल्ले में किसी के साथ भी बात मत करना। बेशरम, तुच्छ इंसान, छे, तुम इतना गिर सकते हो, ये मैं सोच भी नहीं सकती थी। मलिक जी की बेटी, उसके साथ भी बदतमीजी करते हो। तुम्हारी भूख अभी तक नहीं मिटी, दुष्चरित्र, पापी। चुप कर। चरित्र अच्छा होता तो अपने भाई की बीबी को बिस्तर पे सुलाता। बेअक्कल, दोबारा सिंदूर लगा के सती सावित्री बन रही। मैं नहीं होता तो खाती क्या, राण बन के घूमती फिरती सड़क पे। साली बड़ी बड़ी बात कर रही है। अन्याय तो अन्याय ही होता है। आज तो मलिक जी की बेटी पे हाथ डाले, कल तो मेरी परी को भी नहीं बख्शोगे। ए, सुन, जो जी में आएगा वही करूंगा, नहीं पसंद तो दूसरा भतार खोज ले। सुनो, ईशानी विभास के घर पे नहीं मिली। सुना है कि विभास कंपनी में चोरी करके पकड़ा गया, लेकिन कंपनी अच्छी है, जेल में नहीं भेजा, पर नौकरी चली गई। सुना कि वो अपने घर हावड़ा चला गया। देखो देखो, चिट्ठी में क्या लिखा है, देखो। साली हरामी। हेलो, क्या हुआ? कितने सारे लोग है ना, सब कितने पिसे। हाँ, सब ट्रेन पकड़ेंगे, घर लौटेंगे। सभी का अपना अपना घर है। बोलो। क्या हुआ है, मन खराब है? अरे तुम इतना सोचते क्यों हो? मैं घर जाऊंगा, माँ पापा सबके साथ बात करूंगा और लौट आऊंगा, यही 1-2 घंटे में, तब तुमको ले जाऊंगा, ठीक है? दूर है तुम्हारा घर? यही है, मतलब 1-2 घंटा मैक्सिमम। ओके। हाँ सुनो, आओगे ना? हाँ आऊंगा आऊंगा, ठीक है।
सुनिए, क्या मैं एक फोन कर सकती हूँ? हेलो हेलो, ये क्या विभाष कर्मकार का घर है? सॉरी, रॉन्ग नंबर। हेलो हेलो, कट गया। और एक बार करूं? अरे वो मिस्टर अग्रवाल का केक रेडी हुआ? कौन बोल रहे हैं? हेलो, सुनिए, मैं विभाष कर्मकार के साथ बात करना चाहती हूँ। मैडम, मैं बोल रहा हूँ, ये रॉन्ग नंबर है। नहीं नहीं, मतलब विभाष कल होटल से निकलने से पहले तो यही नंबर देखे गया था। ये नंबर? ये उसके घर का नंबर नहीं है? नो नो, इट्स फ्लोरिस। फ्लोरिस मैडम। फ्लोरिस? यस। मैडम, आज के कमरे का भाड़ा दे जाइए। कमरे का भाड़ा? मेरे पास तो पैसे नहीं है। मतलब? विभाष आने से मैं पैसे दे दूंगी। विभाष अब नहीं आएगा। होटल के खाते में अपना नाम लिखा आलोक, घर का नंबर दिया फ्लोरिस का, और आएगा? मतलब निकल गया। जो भी हो, मेरा पैसा दे जाइए। अच्छा, बाद में। अरे क्या हुआ मैडम? देखो लड़की, मेरे होटल में आके हमको बिना पैसा दिए भाग जाओगी, ऐसा हो नहीं सकता। तुम्हारा वो विभास या आलोक, जो भी हो, वो और आएगा नहीं। इसीलिए हम तुम्हें पैसा कमाने का सीधा और आसान रास्ता बताते हैं। बिस्तर सजाओ, पैसा कमाओ, मेरा पैसा लुटाओ, होटल छोड़ो। कुछ ही देर में दो आदमी को भेजता हूँ। एक घंटा दरवाजा खोल, खोल। बिना पैसा देके भागने का कोशिश कर रहा है। कहाँ गई? भाग गई क्या? Are you really aware who I am? We know exactly who you are. But as of now, you've been accused of murdering your daughter, and we need your statement. This is ridiculous. एक माँ अपनी बेटी को कैसे मार सकती है? It's absurd. It's preposterous. I need my lawyers. I need to speak to my lawyers. Is Victor here? Has he sent for the lawyers? Because I need to speak to my lawyers. I need to make a call. Can I please have my phone? I need to make a call to Victor. Can I please have the phone? I need to talk to your commissioner. Sally! Poor mother, English to the normal, na? I'm on a candle, Korachi. Don't! Bangla Butchi? Shilong and Mal? You? Hey!
चुपचाप मुंह खोल वरना फाड़ के रख दूंगी। पायल, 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 कंट्रोल। बहुत बड़े बाप की बेटी है। मिस राव, मैडम हम जानते हैं कि आप बहुत पहुंची हुई है, लेकिन क्या है ना, इस छोटे से कमरे में घुसने के बाद सब छोटे हो जाते हम लोगों के जैसे। हमारे साथ बातें तो करनी पड़ेगी ना, शुरू करें। I need my lawyers. सुनो, इन्हें दे दिया। कंट्रोल योरसेल्फ, कंट्रोल। मुंह खोल। अरे बोलेंगी बोलेंगी, बोलिए। बाद में बोलिएगा हम कुछ नहीं बोले, सब सजा गया है। कानून के ऊंच नीच आप लोग हम लोगों से ज्यादा जानती है, ठीक निकल जाएंगे। बोलिए। लगभग मार्च का महीना था मैडम, को कैसे भी मेरे कनेक्शन के बारे में पता चल गया था। क्या कनेक्शन? वो भाई भाई लोग के साथ। बहुत ठीक है, ऐसे बोल रहे कि कोई मंत्री के साथ कनेक्शन था सर। ईशानी मैडम, अबे गांडू माल मुंह से बोल। ईशानी मैडम मेरे को बोली कि प्लान प्लान सिंपल है, उनकी सिस्टर वो रीना मैडम को खलास करने का है। और तूने ठोक डाला। किसको ठोका? मैडम को? मैडम मेरे को बोली कि 1.5 लाख रुपए ले और फिर मैं और मैडम दोनों अकेले स्पॉट देखने के लिए गए रायगढ़ में। एक हफ्ते बाद मैडम का पहला पति आया। रामचरण पकड़ के रख। Yes. Reena was killed that day. रामचरण और शादाब ने मिलकर उसको मार डाला। मैं भी साथ थी। प्लान के मुताबिक रीना को नेशनल कॉलेज के सामने से पिकअप करना था। झूठ बोल रही है साली। Without any doubt. Shadab has been given 7 days police custody by Bandra Court, and now he is on his way to Khar police station. Ishani Banerjee, the wife of media baron Victor Banerjee, was arrested earlier in the day. The police are claiming it is a high-profile murder case that they have unearthed by chance. Early reports suggest that Ishani has been arrested on the testimony provided by her driver Ramcharan. He is claiming that he has killed Ishani's daughter at her behest.
Ishani Banerjee is a former HR consultant and media executive. In 2007, you're absolutely sozzled. Yes. See you. Excuse me, excuse me. That's my cigarette package you got. Oh, yours? Yeah. Where's mine? Down here. Sorry. That's yours. You want a drink? You want a drink? Can I buy you a drink? Yeah, if you insist. Yeah. But you'll have to dance with me. Yeah, what are you drinking? Red wine. One red wine. There you go. Cheers. Cheers. Whoa. You wanna? You wanna dance? What? Go on. Come on. Come on, come on, come on, let's go. Let's go, let's go, let's go. At first, they hit it off like a house on fire. They were seen all over the town. In every party, Ishani was the eye turner, and Shadab was enjoying every bit of the attention he was getting because of her. Ishani too would shower lots of love in public, smooching him in front of her friends. What the poor soul didn't realize that she was actually seducing his rich and powerful acquaintances. And then? Then Ishani became pregnant with Neeti. One minute. So it was Neeti. Then what happened to Reena? मैं होटल से निकली तो मैं भागती गई. I just ran till I fainted. और जब होश आए तो they told me you're pregnant with my stepfather's child. फिर मैंने सोचा कहाँ जाऊं वापस शिलोंग आ गई. I came back to शिलोंग. जैसी बेटी वैसी माँ. बेटी की कोई खबर ही नहीं रखती. मासिक बंद हो गया और पता तक नहीं चला. गिरा नहीं सकती थी. मुझे फंसाओगी हैं? दोनों मिल के मुझे फंसाओगी? बात फैली तो दोनों को लात मार के निकाल दूंगा यहां से. दो को पाल रहा हूं उसके बाद और एक. ज्यादा बोलो मत. खाओ. रात दिन बेटी को लेके दरवाजा बंद करके सोए रहते हो और मुझसे पूछ रहे हो कि कब उसका मासिक हुआ और कब नहीं. बेशरम, खुद खबर नहीं रख सकते थे. ए, तू क्यों बैठी है? खा ले. बाजार में कॉन्डम बोल के एक चीज मिलती है. जब इतना शौक हो तो एक खरीद के साथ में रखा करो. ए, तू चुप क्यों बैठी है? बदमाश के साथ भाग के मेरी इज्जत ऐसी मिट्टी में मिला चुकी हो. अब खाओ और एहसान करो. उफ, ये औरत बक बक के अलावा और कुछ नहीं करती. गिराने के बारे में अब सोचो. वो गिराया नहीं जा सकता. वो मर जाएगी. मैं उसकी शादी करा दूंगी. शादी? हाँ, शादी. कोलकाता में मेरे एक दोस्त का बेटा है, गौतम. थोड़ा कम अकल है. उतना कुछ समझेगा नहीं. आगे पीछे कोई नहीं है. जितनी जल्दी इसको मेरे कंधे से उतारा जाए उतना ही अच्छा. His deepest secret is at the heart of the murder mystery that has rocked the entire nation. Sir, everyone is looking for a person called Gautam Das. Are you that person?
Yes, I am. I am Gautam Das. Yep, yes. Are you the father of Rina Vardhan? Of course, I am the father of Rina Vardhan. Yeah. You're the father? Yes, of course, I am. Rina Vardhan is no more. Do you know that? Yes, I have read that. I know. Where did you read that? I read it in the newspaper, 25th. 25th of this month? Yes. Mr. Das, we all want to know who is the biological father of Rina Vardhan. Are you admitting that you are the biological father of Rina Vardhan? Yes, I am. I am the father of Rina Vardhan. Yeah. And you are also the father of Leo Vardhan? Of course, I am. Of course. Why didn't your marriage last? Ishani, she was not happy with me. I'm a middle class. Her expectations were much more. She wanted to mix up with the high society people, so she dumped me. And what was your immediate reaction if you cut? Just a second. What happened? Please cut it. No, I have a lot of informations. If you want informations from me, you need to give me money. Can you do one thing? You know this Mr. Chatterjee who is making a film on Ishani? I read it in the newspaper, so if you can give me his number, or if you ask him to contact me, I can give him a lot of informations. I know what's going on around, what happened behind this killing. I know everything, but he needs to buy me a flat. If he does that, I'll give him a lot of informations, yeah. I know, lot of things, yeah. अरे रोती नहीं गुड़िया रानी, मेरी गुड़िया रानी रोती नहीं, चुप हो जा, अच्छी गुड़िया मेरी गुड़िया। गौतम देखो बिल्कुल तुम्हारा जैसा चेहरा पाई है, आओ ना देखो पापा की बेटी एकदम पापा जैसी दिखती है। आज से इसका नाम रीना, ठीक है? Can I please smoke? This is a no smoking zone. You smoke. You both smoke. I smelt it in your breath. Give me a cigarette. Please. और फिर जब रीना 2 साल की थी तो गौतम बहुत चेंज हो गया, मुझ पे शक करने लगा, वो बिकेम सस्पिशियस। उसको लगता था दैट व्हेन ही गोज टू द ऑफिस आई ब्रिंग समवन होम and I have sex with him every afternoon. और फिर मारता था, रोज मारता था। ये लो। मैं कैसे? दोपहर में कौन आया था? मतलब? नहीं, कोई याद था? ये सेंट कुछ जाना पहचाना सा कुना था देवाचीज। हाँ क्या सब बोल रहे हो तुम, मालती अभी घर पहुंच के गई है फिनाइल से। शट अप, फिनाइल का स्मेल। देवाचीज आया था ना, फिनाइल का स्मेल समझ रही हो? गौतम मुझे फिनाइल का स्मेल समझ रही हो? फिनाइल का स्मेल मुझे ऐसी कह रही हो? गौतम व्हाट गौतम? देवाशीष मेरा छोटा भाई जैसा है, तुम दिन भर नहीं रहते हो। रीना को कभी मेडिसिन चाहिए या और कुछ चाहिए, वो मुझे हेल्प करता है, तुम उसपे शक कर रहे हो? छी व्हाट छी, तुम उसके सामने खुले-खुले 90 पहन के नहीं आती? खूब मजा आता है ना तुम्हें? हां यू बिच, एकदम बेकार की बात मत करना। बीवी के ऊपर हाथ उठा के मर्दांगी दिखा रहे हो, बिस्तर में तो थोड़ा सांप फंग भी नहीं मार सकते हो।
मेरे पीछे जासूसी करने की जगह कोई डॉक्टर के पास जाओ। ऑफिस जाने के लिए निकले और वापस आ गए? छुप के क्या कर रहे थे वहाँ पे? क्या हुआ? बाबा इतनी सजावट, किसे मिलने जा रही हो? देवाशीष? हमें निकलना है, रीना को लेके डॉक्टर के पास जाना है। डॉक्टर के पास? पकड़े जाने पे कहानियां बना रही हो? शट अप, दिमाग खराब हो चुका है। अच्छा अच्छा अच्छा, मेरा दिमाग खराब है? नाउ आई एम सर्टेन देवाशीष छोड़ के और भी बहुत है, राइट? कौन है नाम बताओ, बताओ। 1 2 3 4 जाओ। देवाशीष के साथ भी लफड़ा चालू था क्या? ओ, तुम आ जाओ। सब मेडिसिन मिली? जी सब है। कितना हुआ बोल, कितना हुआ? 520। वाह क्या बात है। गौतम यहाँ क्या कर रहे? अरे मैंने तुझे मना किया था ना, मेरे घर में मत घुसना। दबाई बाहर से देखे चले जाना। जाओ जाओ। वो रीना के लिए एकदम बेकार की बात मत करना। एकदम बेकार की बात नहीं। I told you घर में मत घुसना। मत घुसना। आउट। कोई दवाई हवाई नहीं। अरे are you mad? What mad? बनी बनाई बातें करते हो। दवाई, तुम्हें दवाई देने आता है? नहीं, क्या बोला था? ठीक पकड़ लूंगा तुमको। पकड़ लूंगा बोला था ना? क्या बोला था? पकड़ लूंगा। छोड़ो मुझे। Bitch. After I left Gotham, I realized I was pregnant. But you said Gotham was incapable of having sex? It was my stepfather's child. Again. He raped me again. When I went back to Shillong. फिर मैं डिलीवरी तक शिलोंग में रही। एक बार फिर सबने यही सोचा कि यह भी गौतम का ही बच्चा है। उसके कुछ दिन बाद ही मैं कोलकाता चली आई। वहां मैं शादाब से मिली। Then slowly and gradually, Shadab began to lose his business and was running out of money. Ishani was a high-maintenance wife, and he knew he could not provide her with all the luxury that she had become used to. The fight started, and sometimes within the next month or so, Ishani made up her mind of leaving Shadab. It was this time when she was introduced to a wealthy socialite, Alan Parsi. Alan would provide her with all the luxury in lieu of her acting as an escort. It was a relationship of convenience. Both were happy. And Ishani was meeting all the powerful people that she wanted to. And then one day in a party, she was introduced to Victor. And the rest, everyone knows. Why did you agree to come to Mumbai and help Ishani after what she did to you? Not Ishani. नीति, मैंने नीति को 10 साल से नहीं देखा था। I hadn't seen my daughter. I didn't have the visiting rights to see her. Wasn't your property going to be croaked by the bank? What? अबे भड़वे, ईशानी ने सारी बात कबूल कर ली है, अब तू भी अपना मुंह खोल।
वरना सुन, यहाँ लॉकअप में ना तेरी तरह चिकने की बहुत डिमांड है। सीधी तरह मुंह खोल, वरना कुछ और खोलना पड़ेगा। Look, I had lost a lot of money. My hotel was mortgaged to the bank. I'd found an investor, and he was willing to bail me out of this financial crisis, but it would take a month for the deal to go through. But the bank didn't give me any time. 7 दिनों के अंदर उन्होंने एक कोर्ट ऑर्डर सर्व कर दिया और कहा कि मुझे 7 दिन में पैसे वापस करने हैं। पर कोई मुझे पैसे देने के लिए तैयार नहीं था। तभी ईशानी ने मुझे फ़ोन किया और उसने मुझे ऑफर दिया कि वो मेरे होटल को मॉर्गेज होने से बचाएगी और मुझे पैसे देगी होटल चलाने के लिए। एंड अलॉन्ग विद दैट शी वुड ऑल्सो गिव मी विजिटिंग राइट्स टू सिनीति। सो यू अग्री टू किल रेना? नो नो आई डिडंट। ईशानी डिडंट टेल मी एनीथिंग अबाउट दिस मर्डर। इनफैक्ट उसने तो मुझसे ये कहा था कि रीना और लियो नीति को मारना चाहते हैं। दैट्स इट। आई जस्ट वांटेड टू सेव नीति और कुछ नहीं। आई वाज इन माय होटल रूम व्हेन ईशानी कॉल्ड मी एंड शी आस्क्ड मी टू गेट स्लीपिंग पिल्स फ्रॉम कोलकाता। और तभी मुझे शक हुआ कि वो लियो को मारना चाहती है। बहुत दिन के बाद मिलना हो रहा है तुम्हारे साथ। स्टे इन टच। फोन क्या करो? आ गया तुम्हारा जूस। ना ना, I'm fine. Thank you. क्या नो? तुम ही तो ऑरेंज जूस भालो बाशो। बाद में। I want to tell you guys that कोठाई जाचो। छाड़ो आमा। बोशो। छाड़ो। अभी किसी को। अरे यू। भरो। और फिर ईशानी ने मुझे गाड़ी में बैठने को कहा। मैं बैठ गया। और फिर हम रीना को पिकअप करने गए बैंड्रा से। रास्ते में मेरी आंख लग गई। और जब मैं उठा तो मैंने देखा कि ईशानी रीना को मार रही, उसका गला दबाकर। फिर हम लोग रीना की बॉडी को जंगल के अंदर ले गए। And you were allowed to meet Neeti. Neeti ने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया। तुम्हें कहने क्या चाहिए करने? Who are you? I don't even know you. Neeti, I'm your father, Neeti. You are not my father. Victor Banerjee is my father. Just back off, okay? Neeti, I don't know you. Don't call or text me, okay? No, no, Do you no, understand no, no. that? Neeti, he's your stepfather. I don't want to see your face again. Neeti, please, Neeti. Neeti, please. Neeti. Upset हो ना? সব ঠিক হয়ে যাবে। ইউ উইল রিয়লাইজ ওয়ান ডে দ্যাট ইউ আর দ্য রিয়েল ফাদার। সময়ের উপর ছেড়ে দাও। টাইমস আ গ্রেট হিলার। আই উইল সেন্ড হার টু লন্ডন ইমিডিয়েটলি। ও ওখানেই ভালো থাকবে। বাট হোয়াট অ্যাবাউট লিও? লিও? উই উইল হ্যাভ টু হায়ার আ প্রফেশনাল। এন্ড দ্য মানি? হাম জব কলকাতা ওয়াপস আয়ে তো ঈশানি নে মুঝে কুছ পয়সে দিয়ে থে। But that was not enough to release my mortgage. Weren't you living in with a girl of your daughter's age? Huh? Elena, please. Believe me, Elena. You're a cheat, fraud, liar. Sabne mujhe tumhare baare mein alert kiya tha, but I didn't listen. Today, I got the proof. You're getting it all wrong, Elena. It's all a lie. Trust me.
I've got you red-handed. What do you mean red-handed, Elena? Elena, Elena, just listen to me once. Ishani, tell her. Usko bolo ki tumhare aur mere beech mein sirf dosti hai and that's it. Nothing else, please. I'm sorry, Shadab. I can't lie. What the f... I'll... You and I can never be friends. I think I'll always have feelings for you. Ishani, what rubbish are you talking? I mean, you know that. What? You're sleeping with your ex-wife. I love you, Elena. That's Why it, Why did you please. Get into a commitment with me? I Polo? Can't lie. What do you mean you can't lie? Go to hell. I can't be friends Elena. With you. Shani, why the hell did you lie to her? Tumne usse jhoot kyun kaha? Shoti bollam to. Kichu shoti. Shara jibon. Shudhu tomar ar amar moddhe thakbe. Jodi keu seta jante pare, then I'll finish you. So you got the money? पर इशानी ने जो रकम प्रॉमिस किया था वो नहीं दिया. She didn't give me the entire sum. ये वापस आ गया है शिलोंग से. We have live in the studio with us Mr. Vikram Singha, former CEO, Sky News, and a close associate of the Banerjees. My first question to you, Mr. Singha, is when did you first meet Ishani? I came to know Ishani as she had a company which was handling HR for Sky News. And they were looking for a CEO, and Ishani called me personally for the post. Working there for a few months, I understood Victor was routing a substantial amount in the form of kickbacks to different offshore accounts in Ishani and other family members' names. But why not in his own name? He is Victor Banerjee, the most ruthless person I have ever met. Do you think he'll be stupid enough to do something like that? It was a perfect plan. And they were also enacting the role of a perfectly married couple. Until the day Reena came to Mumbai and to their lives. Reena? What? Victor? Meet Reena. Hi. Hey. My sister. Reena, this is Victor, my husband. Your brother-in-law. Sister? You never told me you had a sister. You never asked? It's a real pleasure to meet you. Zija ji, I hope you're as pleased to meet me as I am. Yeah. Pleasure's all mine. Where were you all this while? The best is always saved for the last. Of course. Yeah. Ishani, do take good care of her. Sure, Victor. I'll take care of her. If my mother doesn't confess to the crime, I'll tell everything she made me do. She used to send you money every month. It wasn't a substantial amount. Why did she try to kill you? She wanted to wipe out both Reena and me. When I couldn't trace Reena, I came to meet Ishani. And she told me that Reena had gone to San Francisco. And you believed her? Hello? सारे मेल्स तो तेरे ही लैपटॉप से भेजे गए थे. रेजिग्नेशन लेटर भी और लीज का कैंसिलेशन भी. ओके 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 ओके. इशानी टोल्ड मी टू सेंड ऑल द ईमेल्स टू हर एंड शी प्रॉमिस्ड मी अ लॉट ऑफ मनी इन एक्सचेंज. व्हेन डिड यू लास्ट स्पीक टू रीना? अ वीक बिफोर शी डिसअपीयर्ड.
She called me and told that she was pregnant. Yes, Reena was pregnant. And I was the last to know. March 2012, hamare ghar aayi thi. क्योंकि उसके किराए के मकान में पेंटिंग का काम चल रहा था। But we cannot issue a warrant against Mr. Banerjee without any allegation or circumstantial evidence. No, sir. Just a routine. Okay, fine. We'll ask him if he wants to say anything. And one more thing, Abhishek. Yes, sir. Please control your partner. Hi. Please sit down. May I offer you something? We've come here to clarify a certain fact, sir. Of course. I'll be glad to help you. Tell me. Did you know that Ishani was not Reena's sister? Not at first. I mean, Ishani introduced Reena as a sister. Did you know about the murder or any plan about it? How would I? And were you aware that your wife was in touch with Shada? Yeah. That was regarding Nidhi and her custody. Did you know she has a son too? Not at first. Later, yes. And did you know she tried to kill him thrice? What rubbish! Why would she kill her own son? Leo in his statement said that she tried to kill him thrice. This is ridiculous. What rot? Ishani is my wife. I know her. I mean, she's such a warm person. I still love her. She won't harm anyone, let alone her own son and daughter. Victor raped Reena. Care for a drink? Cheers. Cheers. आज ही लास्ट है ना टुमारो यू बैक आई मिस यू डोंट फेक इट ऐसा तो नहीं है ना मेरे बिना आपकी जिंदगी ठहर जाएगी यू नो समथिंग यू आर ब्यूटीफुल साली तो आधी घरवाली होती है ना क्या अ बेटर हाफ क्या छोड़ो ईशानी विल बी बैक ईशानी को आने में भी बहुत देर है लिसन टू मी यू नो आई हैव दिस ह्यूज प्रॉपर्टी जिसमें बहुत सारे शेयर्स हैं ईशानी उसकी दो बेटे प्लीज इवन नहीं थी And now that you're here, I think I'll change my will. At least 50% goes to Reena. Let's celebrate to that. Come. क्या हुआ? Please, ईशानी आ जाएगी. छोड़ो मुझे. छोड़ो. छोड़ो. छोड़ो What? Who told you that? Ishani. That's a blatant lie. Why would she say such a thing? I mean, she knows me, what kind of person I am. Then how did she get pregnant, Mr. Banerjee? That night, Ishani was not there. I was alone, a little drunk. And I was probably watching a movie on television, relaxed.
Reena came in. आज ही तो लास्ट, कल मैं अपने अपार्टमेंट में जा रही हूं, फिर से मैं अकेली। गो टू योर रूम प्लीज, अपने कमरे में जाओ, यू आर ड्रंक। साली तो आधी घर वाली है, नहीं सर, अभी ईशानी आ जाएगी। And she'll be very angry if she sees us like this. Please go to room. उसे लौटने में काफी देर है। Are you afraid of her? आपकी इतनी बड़ी प्रॉपर्टी की शेयर होल्डर वो अकेली है क्या? आपके बेटे हैं, नीति भी है ना? और मैं भी हूँ। That's not right. Come on. Go to your room. Go to your room. No. Go to your room. No. कुछ महीने बाद रीना को पता चल गया कि विक्टर की जायदाद से उसे कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि विक्टर के अपने दो बेटे हैं, रोहित एंड रोनित, एंड मेजोरिटी ऑफ द शेयर्स विल गो टू देम। तो उसने रोहित के साथ चक्कर चलाया, शी वेंट फॉर रोहित। इज दिस सीट टेकन? नॉट एनीमोर। हु केयर्स? हाउ आर यू? व्हाट्स योर नेम? आई एम रोहित। गुड फॉर यू। एक्सक्यूज मी? गुड टू मीट यू, आई एम रीना। आई एम नॉट फ्रॉम हियर। I don't know anyone here. I know I'm pretty, attractive, sexy, cute. And you got something on your lips. What? Let me get no, that. No, thank you. I'll manage. So, what do you do? Nothing. Just blowing my dad's money. That's nice. I like it. What? Blowing your dad's money? And you? I like to pick up rich kids who blow their dad's money. I like to make out with them and then kill them. I like that. You have a great sense of humor. I have a great sense of a lot of other things too. Really? So, do you have a boyfriend? No. I think you mean a girlfriend, don't you? No, boyfriend. It's okay if you have a boyfriend. You can tell me. I don't care. Do I look gay to you? How come you haven't kissed me as yet? Do you want me to kiss you? Do you take permission before you do everything? क्यों आई हो यहाँ? यू नो ईशानी को पसंद नहीं है। ईशानी को पसंद नहीं है या तुम्हें जलन है रोहित को लेके? उस दिन ईशानी ने हम दोनों को क्लब में एक साथ देख लिया था, जरूर तुम्हें पता ही होगी। क्या चाहिए तुम्हें? प्यार। मुझे बहुत सारा प्यार चाहिए। परेशानी अकेले ही सब कुछ मिक्स कर दिया। मदर, एल्डर सिस्टर, मदर इन लॉ, सब इतना प्यार एक ही ले ले, ऐसा होता है क्या? बोलो। Stop it. विक्टर या रोहित, किसी एक को ईशानी को छोड़ना होगा। My choice would be you.
Viktor Banerjee is better in bed than his son. Reena! Oh, God. তোমার গালে এটা কি? রিনা কোন দিয়ে তোমার? রিনা কোন দিয়ে তোমার? বেহনিয়ে বেটি। আমার বোন। ব্লাড লায়ার। ঝুট বল রিয়া তুম। কেউ দিয়ে আও। আমার মেয়ে। ঝুট। আমার বোন। ঝুট বল রিয়া। আমি বলছি আমার মেয়ে। কোন দিয়ে আও। ঝুট। মারো মারো মুঝে মার ডালো। মার ডালো মুঝে। আর হো সকে তো রিনা কো ভি মার ডালো। क्या पहचान दूं मैं उसकी? रीना का बाप और मेरा बाप एक है। Yes, she's my daughter. I give birth to her. क्या कहूं मैं उसको? तुम बोलो। तुम कहोगे बहन तो मैं इसको बहन कहूंगी, तुम कहोगे बेटी तो मैं बेटी कहूंगी। मुझे आज तक समझ में नहीं आया विक्टर, मैं उसको बहन कहूं या उसको बेटी कहूं। आई डोंट नो विक्टर। चाइना टाउन देखा है? या मुंबई में सिनेमा अब्बास मस्तान। Roman Polanski. Ishani's character is absolutely fading away. Life imitates art, suna hai. But this is the most complicated and nasty case I have ever faced. I can see all the pieces in front of me, but there is only one piece which is not fitting. Why was she murdered? What is the motive? Chal, Leo ko call karte hain. वापस इंटरोगेट करते हैं। I don't think he's as innocent as he looks. सुन बे गुड, इतनी देर से हम लोग नरमी से पेश आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि ऐसा ही चलता रहेगा। सुन, क्या छुपा रहा है? हाँ, मेरे तरफ देखना, लड़का पसंद है। मैं पसंद हूँ? देख, नहीं, ओहो, उसको तो लड़का पसंद है। भेजू किसी को? भेजू? चल भेजती हूँ। आज ना तो काल साला तेरे मुंह खुलते ही हो, बेकार है तो झमेला जोड़ा है। रीना ने विक्टर से कहा था कि वो प्रेग्नेंट थी। जिस खुशखबरी के लिए तुम इतने दिन वेट कर रहे थे, आज मैं तुम्हें वो सुनाऊंगी। लो मिठाई खाओ। इट्स ऑल राइट, यू कैन कीप इट। प्लीज। I'm pregnant. Congratulations, Mr. Viktor Banerjee. You're about to be a proud grandfather. Dada banne wale ho? Sach mein dada? Or maybe a proud father? I'm really not sure. Theek samajh nahi pa rahi hu. Actually, aisa hi ek ke baad ek. Ek baar tum, ek baar Rohit. एक बार रोहित, एक बार तुम। आई थिंक वी नीड टू डू अ डीएनए टेस्ट। डीएनए टेस्ट करते ही सबको पता लग जाएगा मेरी बेबी का पापा कौन है, तुम या तुम्हारा बेटा। द डेवलपमेंट साइंस हैज मेड। लेकिन किसी को ये न्यूज डिटेल्स में बताना ही पड़ेगा। ईशानी, क्या पुलाउन से माँ या दीदी या सासू माँ या फिर मिसेस बैनर्जी, बताना तो पड़ेगा ही। व्हाट अ ग्रेट न्यूज़।
What do you want? What do I want? It depends, Mr. Banerjee. What's for sale here? My body? My silence? Or my testimony? Ye janna zaruri hai ki, how many zeros does your bank balance have? Fill it up and fuck off. I'm not in the mood today. Reena? Tum yahan? Hi, baby. I have some exciting news for us. What news? I'm pregnant. What? Really? Oh, baby, I'm so happy. So, was she pregnant? See, Rohit, you have to tell us the truth. Otherwise, even you will end up as a suspect. No. What? Just now you said that Reena herself told you this. And even Leo said that she had told him the same. Yeah, but later on when I asked her to go for a checkup. Why, Reena? Pregnancy ke bare mein tumne jhoot bola kyun? Answer me! I'm sorry. Sorry? No, Reena. तुम्हें मेरे सवाल का जवाब देना ही होगा क्यों तुमने झूठ बोला तुम्हारे लिए मतलब तुम्हें पाने के लिए आई न्यू योर डैड वुड नेवर एक्सेप्ट आवर रिलेशनशिप दैट्स व्हाई आई लाइड मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मिस्टर बैनर्जी के ऊपर प्रेशर क्रिएट करना चाहती थी आई कांट लूज यू ट्रस्ट मी प्लीज मेरा और कोई इंटेंशन नहीं था इट्स ओनली फॉर यू आई लव यू आई लव यू टू व्हाई डू यू थिंक शी वाज मर्डर्ड आई डोंट नो When she went missing, I asked Ishani about her whereabouts. She told me that Reena had broken off with me. Later, I received an SMS from Reena, confirming the same. Did you believe that? No. Then I came and told my dad that I couldn't trace Reena. He said the same thing as Ishani, that Reena had broken off with me. What did you do next? I went to the police station. But they wouldn't even take my complaint. And then? Then I tried to find her on Facebook and on other social networking sites. I even had my friends visit the universities in San Francisco. But they couldn't find her. And then, one day, while going through her stuff, I found her passport. Was it sometime in 2013 February? Yes, but how did you all know that? Because round about that time, a huge amount was put into your account from an offshore account. He's too powerful. You can do nothing to him. जब मैंने ईशानी को पूछा कि उसने रीना का खून किया कि नहीं, उसने मुझे एक पुणे के मेंटल असाइलम में लेके गई और मुझे धमकी भी दी कि she'll lock me out there forever. उसने एक सुपारी किलर को पैसा भी दिया था मुझे मारने के लिए उसके बाद मैं छुप गया ईशानी ने मुझे बहुत ढूंढने की कोशिश की पर वो मुझे ढूंढ नहीं पाई अरे पोचा तू एड़ा है क्या अपने ही खोली में कोई घोड़ा रखता है सर मैं ऐसा क्यों करूंगा ऑर्डर था इसलिए किसने ऑर्डर दिया रे क्या बोला उस रिपोर्टर को सर माँ काली की कसम सर मैंने कुछ नहीं बोला एक कहानी सुनेगा चल सुनाता हूँ सर एक बार फोन पे बात कर लीजिए ना सर एक टापू में एक बंगाली मेंढक मामा और एक बिच्छू रहता था ग्लोबल वार्मिंग में पानी बढ़ने लगी बिच्छू देखा खतरा
उसने मिंडक मामा को बोला तुझे तैरना आता है, मुझे पास वाली टापू में ले चल। मिंडक ने बोला तुझे कंधे पे लेगा और तू ही मुझे डांक मारेगा। तो बिच्छू ने बोला मैं तुझे डंक मारूंगा तो हम दोनों ही डूब जाएंगे। गीता की कसम मैं तुझे डंक नहीं मारूंगा। सर सर प्लीज सर, मैं तो सर मैं क्या करूं, इंस्ट्रक्शन था। चल माल निकल पहले। मैं जो कह रहा था, पानी भरा सब साला टापू छोड़ दिया। मेंढक पीठ में बिच्छू को लेके पानी में छलांग मार दिया। तैरते तैरते दूर देखा एक टापू। मेंढक मामा अचानक कंधे पे महसूस किया, बिच्छू ने उसको डांक मार दिया। मेंढक ने बोला ये क्या किया, अब तो दोनों ही डूब जाएंगे। बिच्छू ने बोला किसी की फितरत कभी नहीं बदलती, मेरी जो आदत है मैंने वही किया। अब इसमें दोनों ही मारे जाएंगे तो क्या, अब अगर मैं मेंढक हूं तो तू कौन है? सर बी सर मैं मुंह नहीं खोलूंगा सर। मुझे मालूम है पोचा, तू मुंह नहीं खोलेगा। मेंढक मामा नहीं है, बिच्छू है। When did you come to know the truth, Mrs. Banerjee? उस दिन मुझे विक्टर नहीं बताया। Damn it! Damn it! Damn it! I'm done for. प्रॉपर्टी की बात छोड़ ही दो, मेरे इतने सालों की बनाई हुई नाम सब खत्म। আমাকে খুলে বলো এরকম করছো কেন, শরীর খারাপ হবে। দ্য চাইল্ড রিনা ইজ ক্যারিং রোহিত কা নেই হ্যায়। তাহলে কার বলো, কি হলো, চুপ করে আছো কেন বলো। I'm sorry, Shani. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Shani. I'm sorry. I'm sorry.
I'm sorry. I made a mistake. I'm so sorry. What have you done, Victor? Oh my God. Ishani. I fell into that trap. Oh God. I'm sorry. Please look at me. Please. Meri taraf dekho. Ek bhool ho gayi. See. Ishani. Tum Reena ko jaanti ho. Woh hum logon ko nahi chhodegi. मुझे खत्म कर देगी उसके बाद तुम्हें सारी जिंदगी धीरे धीरे खत्म कर देगी हम लोगों को कुछ करना पड़ेगा की कोरे छा तुम्ही आई एम सो सॉरी अब ये सोचो कि हम क्या करें उसे यहां से हटाना पड़ेगा जरूरत पड़े तो कंप्लीटली गायब करना पड़ेगा तुमने उसे जन्म दिया है दैट्स ट्रू But she is not your love child, is she? वो नीति नहीं है। उससे तुम प्यार नहीं करती हो, करती हो? वो तुमसे प्यार नहीं करती है, नफरत करती है तुमसे। प्यार, ममता, sentiments कुछ है, कुछ नहीं है। Use कर रही है तुम्हें, right? His plan is, oh God. Listen to me. ये छोड़ के हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। I'm sorry. Shani, save me. Shanta ho tumi, tension nahi hona. Kuch karo, Shani. Shanta ho. Please, kuch karo. Hello? Usi dauran mujhe Ramcharan ki underworld connections ke bare mein pata chala. और शादाब भी बार बार पैसों के लिए फोन कर रहा था मुझसे लोन मांग रहा था और नीति से मिलने के लिए भी बहुत जिद कर रहा था मैंने इन सब का फायदा उठाया बहुत कुछ बोल लिया आपने मिसेस बैनर्जी अब आप थोड़ा रेस्ट लीजिए यू रियली नीड सम रेस्ट शतरंज के खेल में देखा नहीं राजा और मंत्री बैठे रहते हैं और काम करते हैं प्यादे ये पूरे सिचुएशन में आप एक प्यादे की तरह है और आपको एक बात बतानी बहुत जरूरी है ताकि आप ये रेस्ट की पीरियड खूब शांति से बिता सके रीना वॉज नॉट प्रेग्नेंट एटलीस्ट फॉरेंसिक रिपोर्ट यही कह रहा है चलते हैं मेरी बेटी को मारेगी होल्ड इट किलर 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 पैसों की फिक्र मत कर भी अभी तू पत्थर लगा उसके मुंह पे मार दो मेरे से इसके बाद ये अरे तू क्या पत्थर नहीं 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 बात नहीं था रामचरण मेरी बात सुन रामचरण नहीं करेगा प्लीज 1.5 लाख रुपए में मैं नहीं करेगा नहीं नहीं उसको और रामचरण कहां करेगा मारो उठाओ हां कहां पता दिया साला मार उसके मुंह पर ए ए काम मत गया रे साला जल्दी करो किसका फोन है उठाओ उठाओ फोन हाँ बेटा क्या हाल है बेटा क्या कर रहा है
मम्मी को तंग मत करना थोड़ी देर हो गया Money may not buy you happiness, but it surely can solve a lot of problems. Sir, the CBI is here. रंग बहुत पसंद थे, झील, नावे, पहाड़िया। नैनीताल की झील में जिस दिन कुहू डूबकर मरी, उस दिन बादल का ये टुकड़ा अधूरा छूट गया था। जो मर जाते हैं वो कहां जाते हैं? जो मर जाते हैं वो यादों में रहते हैं। यादें जो कभी कभी छलावा बनके भी हमारे साथ रहती है। मैं उस वक्त ऊपर आ रहा था, तभी मुझे उसकी आवाज सुनाई दी। मौसा मौसी की बेटी कुहू जब नैनीताल की झील में डूबी तो वो सिर्फ यादों में नहीं, वाकई में लौट आई। मुझे लगा जैसे मैंने कुछ सुना, कोई रोलर स्केट्स पे हो जैसे। मैं, विधु, प्रबल, अस्मी, जैसे एक कठपुतली के चार धागे। फिल्म स्कूल से निकलने के बाद इन तीनों को एक कहानी की तलाश थी। उस दिन जब मैंने अपनी परिवार की ट्रेजेडी इन सबको बताई तो इन्हें लगा इस पर एक फिल्म बन सकती है। आई वॉज अगेंस्ट इट, क्योंकि असली लोगों की असली जिंदगी पे फिल्म बनाना उनके घर के भीतर झांकने जैसा होता है। मुझे शुरू शुरू में काफी उलझन हुई, पर इन सबके बार बार इंसिस्ट करने पर बिना सोचे समझे मैं भी उसी रास्ते पर चल पड़ी जहाँ ये सब चलना चाहते थे। इनके पास सिर्फ एक आइडिया था और मेरे पास अपनी यादें कि दूर पहाड़ों पर 56 तालों का एक गांव है जहाँ कोई मरकर भी नहीं मरा। What are you smiling at? वो कुछ नहीं, वो तुम्हारी फोटोज देख रहा था जो रास्ते में खींची थी। दिखाओ कौन सी फोटो देख रहे हो। नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, पहले मुझे कलर करेक्ट करने दो फिर दिखाता हूं। हाँ तुम भाड़ में जाओ। अरे सुनो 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 ये देखो। बिल्कुल ठंडी किस थी, एकदम बकवास। I love you. दो साल बाद आज मैं फिर से उसी शहर पे, उसी घर में,
शायद मैं वापस नहीं आना चाहती थी। वो ये ग्रीन रूफ वाला आउट हाउस, दैट्स वेयर आई फाउंड मानव टॉकिंग टू कुहू। मानव, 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 ये लो। ये मेरा, चलो। मुझे लगा ये अपने आप से बात क्यों कर रहा है। It was so eerie. फंस गया। ये तुम हर बार जीत जाती हो, अभी क्या ये हार गया। I can't forget that moment. His face, his eyes, his voice. है कोई यही है? कुहू? मम्मा? है ना? I really, I don't believe in all this. लेकिन आप जब धुले कपड़ों में फ्रेश लेम जूस डालती हो ना, I miss it very much. I miss that smell, Mama. It's just that मनु को ये सब बातें पता हो ही नहीं सकती। He never cares for honey pancakes या smell in clothes. It was Kuhu. I don't know what the hell, but it was. हाँ, टेक रोल। आप कुछ भी सुनाइए ना मासी, जो आप कुहू को सुनाती थी अभी। सुनाओ ना एक प्लीज। चंदा मामा चंदा मामा दूर के हुए पकाए पूर के। Eating himself from a थाली, कुहू got ya only प्याली। प्याली गई ब्रेक, पुए कुहू can't take। चंदा मामा दूर It's just that कुहु नहीं है और पता नहीं मानो को भी क्या हो रहा है। कुहु के बाद अब है कौन मेरा मानव के अलावा? मासी प्लीज डोंट क्राई। मासी इधर देखो। मासी I'm so sorry. No, we are very comfortable. भाट की दाल? हाँ। किसकी दाल? भाट की दाल। What is that? It's a local speciality. It's more like black soya. ये मानो को पास कर दो please. विदु। लीजिए। ओए। वासा की है। अरे please यार, I'm starving. नहीं। तो? ये लो। Thanks. मानो, दवाई खाई तुमने? अच्छा सुनो, जल्दी जाओ, बाहर वाले रूम में टेबल पे रखी हुई है, वो ले आना। हाँ, और हाँ वो सॉल्ट और पेपर का डब्बा भी ले आना। ये जो तुम लोग बना रहे हो डॉक्यूमेंट्री ना, ये इसमें सिर्फ इंटरव्यू होंगे वैसे ही कुछ ना? नहीं, इट्स नॉट एग्जैक्टली अ डॉक्यूमेंट्री मौसा।
वो आपके एक्सीडेंट के बाद कुहू का वापस दिखना, हमें लगा कि ये काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है। इनफैक्ट मुझे दो, हम लोग खाना खा ले, अभी बातें तो होती रहेगी ना। क्या इंटरेस्टिंग क्या लगा? मौसा एक्चुअली ऐसे फिल्मों में ना छोटी छोटी बातें, यू नो, हमने उस पहाड़ी की पिक्चर्स देखी। विदू, मैं अपनी बातें कंप्लीट कर लूं प्लीज। डायरेक्टर हैं वो, आप कहें। हमारी फिल्म की मेन कहानी एक फैमिली की ट्रेजेडी है। एक बच्ची जब डूब के मरती है और फिर कैसे उसको चाहने वाले इस ट्रेजेडी से डील कर रहे हैं। अरे आपने सिगरेट क्यों चला ली, पहले खाना खा लेते हैं। कब चलना है पहाड़ी पर, खा के चले? अच्छा तो ये है आपका विदु, अच्छा लगा कि तुम यहां वापस आ गई। बॉस, मैं नहीं ऊपर जाने वाला, मैं तो डरता हूं यार। I have a vertigo, man. अच्छा विदु, listen. Should I also follow him or should I stay here? No, no, stay here. Okay. Yeah. चला। So Manav, that day, how did you fall from here? आज मौसम कितना अच्छा है ना? है ना? मौसा, वो तुम्हारा डिप्रेशन वाला प्रॉब्लम। देखो डिप्रेशन का तो ऐसा okay, रोलिंग। ये सब बातें इनके सामने करनी है? चल बाबा, डोंट वरी, तुम दोनों को बिना दिखाए ना हम ये फिल्म किसी को नहीं दिखाने वाले, प्रॉमिस। आई एम फीलिंग मच बेटर दीस डेज। She likes that. वो क्या कहते हैं उसको, पेंडेंट। कू कह रही है कि दीदी बहुत सुंदर लग रही है। क्या हुआ? कू यही है मेरे साथ। मौसा को क्या वाकई में दिखाई देती है या ये उनके दिमाग का एक फितूर है, ये जानने के लिए मैं इन लोगों को मौसा के साइकेट्रिस्ट के पास लेके गई। कम बेबी कम, कम कम, मैंने
डिप्रेसिव है मानो। वो जब 16 का था तब से ट्रीट कर रहा हूं मैं उसे। ये कुल मेरी हो गई। इस तरह के जो लोग होते हैं उनके साथ अगर कुछ बुरा घटता है तो वो हेलुसिनेट कर सकते हैं। क्वीन ले ली ना, कवर लेके बता। चल लो। हवा में उन्हें चीजें दिखाई देने लगती हैं। मरी हुई बेटी को देखना, इट्स वन ऑफ दोज थिंग्स। ये चीटिंग है। ये क्या है, हर बार तुम जीत जाती हो। पापू। मानव वहां मरने गया था, दैट्स माय ओपिनियन। हैव यू सीन दैट क्लिफ? अरे वहां कोई क्यों चढ़ेगा? सुसाइड करने वाला आदमी कभी ये नहीं बताना चाहेगा कि वो सुसाइड करना चाहता है। वो बस एक मोमेंट होता है, एक मोमेंट। मुट्ठी खुली गई। सर एक और क्वेश्चन था। या? मौसा जी के एक्सीडेंट के बाद कोई बिहेवियर में चेंज, मेजर एनीथिंग? किस सेंस में? कोई भी सेंस में सर। Anything that was unusual about him? पिछली बार जब वो मुझसे मिलने आया था तो उसने मुझे बताया कि उसे एक गंदी आदत लग गई है, साइबर सेक्स की। साइबर सेक्स? Hey guys, look, look, look. मुझे पता था साला, इसलिए मैंने जगह जगह कैमरास लगा दिए। मानना पड़ेगा। Yes. मानना तो पड़ेगा कि तू बहुत कमीना है। साला, हट। देखते देख। बस यार विधु, अब वो सोने वाला है। देख, कुछ ना कुछ तो होगा जरूर। Come on, अबे केपीएनसी मत कर यार। केपीएनसी? खोदा पहाड़ निकला चूहा, मौसा जी का। अरे समझ यार। शायद उस दिन प्रबल मेरे लिए खड़ा होना चाहता था, आवाज उठाना चाहता था। Yeah, it's fine. लेकिन विदु, विदु घर के आंगन की दरारों को लोगों के सामने लाना चाहता था। ये ले। अगले दिन हम मौसी की बेस्ट फ्रेंड सारा से मिलने गए। सारा को उसे बहुत इमोशनली अटैच्ड हुआ करती थी। हाय। I went down beside the lake. I was walking. Then suddenly I realized grass was moving. It's like someone's trying to talk to me. शायद कोई मुझे बुला रहा था। सारा आंटी? Maybe कुहू? She was trying to talk to me. मैं उस वक्त ऊपर आ रहा था, तभी मुझे उसकी आवाज सुनाई दी। मैं वहां खड़ा था। पापू, पापू जल्दी इधर देखो, मैं आपको शूट कर रही हूं। और कोई यहां खड़ी थी,
उसके हाथ में कैमकॉर्डर था। मेरी बच्ची मुझे शूट कर रही थी। बताओ कौन सा है? पांच लेटर का वर्ड जिसमें दो लेटर और जोड़ो तो भी रह जाता है शॉर्टर। अगलम बगलम अगलम बगलम अगलम बगलम अगलम बू शॉट। यस। अरे शह बिलीव में ये सब हो रहा था। ये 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 सच में हो रहा था ये सब। अच्छा एक और, वो कौन सा वर्ड जो शुरू भी हो इसे और खत्म भी हो इसे लेकिन हो उसमें बस एक ही लेटर। ये तो बहुत कठिन है, कैसे होगा ये? फंस गए ना आप। एनवेलप। पापू मैं जब घर गया तो मैंने वो फुटेज देखा जो जो कोहू ने शूट किया था कैमकॉर्डर पे। अंशु ने कहा कि ये पहले का होगा, मतलब पहले ऐसा शूट किया होगा और मैं भूल गया होगा। इट वॉज फॉर रियल। माई माइंड वॉज प्लेइंग अ ट्रिक दिस टाइम। अच्छा दिस इज अ न्यू वन। ओके आई एम रेडी शूट। अच्छा पापू जो मर जाते हैं वो कहाँ जाते हैं? क्यों? मैं जीत गई, पापू को तो नहीं पता। मेरी बच्ची आजा। You know, कोहू की मौत 3 अप्रैल को हुई थी जबकि कैमकॉर्डर पे डेट 27 मई की थी। ये यहाँ बैठी थी मैं, एक कॉफी मग था मेरे हाथ में और हाँ शायद कुछ पढ़ रही थी मैं। मुझे लगा जैसे मैंने कुछ सुना, कोई रोलर स्केट्स पे हो जैसे। फिर हमारी घर की कहानी बदलने लगी जब सारा ने हमें एक ऐसे आदमी से मिलाया जो इस बात पर यकीन करता है कि जो दिखता है उस पे यकीन मत करो। ये ट्रिक है, आपको यकीन है कि इसमें से कुछ निकलेगा। ये क्या? कुछ भी नहीं, मजा नहीं आया। अभी देखते हैं। आया मजा? ये कोई भी कर सकता है, कोई बाबा मजिशियन, कोई भी, या आप लोगों में से भी कोई। लेकिन जो नेचर करती है वो कोई नहीं कर सकता। नेचर से बड़ा कोई जादूगर नहीं। एक बच्ची मरने के बाद भी दिखाई देती है तो ये क्या है? इल्यूजन? या दिमाग भटक रहा है? या उसकी आत्मा भटक रही है?
Am I good? He's good. Take his help. Take my help. Take my help. He request nahi thi. He aane wali kal ki chetavni thi. जिसे मैं चाहकर भी रोक नहीं पाई। सारा और आयाम ने मौसी को समझाया कि जो उस पार चले गए हैं उससे बात करो, पूछो अपनी बेटी से कि वो क्यों रुक गई है तुम्हारे पास। कुछ भी मूवमेंट, कुछ भी लगे, टिल्ट योर एंगल्स, वी हैव कैमरास एवरीवेयर, टॉप, लेफ्ट, बैक, सो डोंट वरी अबाउट दैट, मेक श्योर वी कवर एवरीथिंग, या यू जस्ट कीप योर फोकस परफेक्ट, डोंट मिस एनीथिंग। मौसी, वी आर रेडी। आप दोनों यहां अपनी उंगलियां रखें। आपकी बेटी आपसे विदा ले चुकी है, लेकिन वो आपसे दूर नहीं गई है। क्या आप उससे बात करना चाहेंगे? बोल। हाँ, को यहां नहीं बुला सकते, लेकिन उसकी आत्मा यहां आ सकती है। वो नहीं आएगी अगर वो नहीं आना चाहती। वो तो पहले भी कई बार आ चुकी है। बेटा, बेटा तुम उससे नाराज है क्या? हाँ, तुमसे हूं। Are you okay? यार कुछ भी ठीक नहीं है मम्मा। कु? मम्मा। बेटा क्या हुआ कु? मम्मा। कु? मम्मा। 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 अपनी अधूरी बातों में बहुत कुछ कह दिया था, किसी और को समझ में आए या ना आए, लेकिन मैं शायद समझने लगी थी। कुछ भी हो यार, पर आप बारह असली मजा अब बन रही है अपनी स्टोरी। बाय गॉड, दिस प्लांचेट थिंग रियली वर्क। नहीं, लेकिन तुझे ऐसा क्यों लगता है कि? पर साला एक बात मुझे समझ में नहीं आ रही कि ये कुहू मानव के बारे में क्या बताना चाहती थी, और ये दरवाजे के बाहर था कौन यार? पता नहीं मेरी मासी मौसा के साथ ये सब क्या हो रहा है। I can't see them suffer so much. प्रबल,
चले। टेक केयर। इसकी आंखें हैं, मेरी आंखों में कितनी पुतलियां हैं? दो, एक इधर एक इधर। लेकिन इसकी दोनों आंखों में दो दो हैं। कैन यू सी इट? डच एंगल। अच्छा, और थोड़ा बस थोड़ा टिल डाउन। परफेक्ट। विदु को लगा कि अगर आयाम की बात सही है तो बस एक ही तरीका है। हाँ, चल रहा है ना? छिपके ताका झांकी। और फिर उसने मुझे बिना बताए पूरे घर में कैमरे लगाने शुरू कर दिए। पिछले 3 साल से हमने सेक्स नहीं किया। यू नो, वो मानव को कुछ, वो थोड़ा दूर भागने लगा था। एंड आई कुड फील इट। बुरा लगता है ना, थोड़ा रिजेक्शन इज नॉट अ गुड फीलिंग। आई थिंक इट्स गुड। इसको हल्का सा हिला दो। अब ठीक है। क्या हो रहा है ये सब? What's happening? उठना। कैमरास लगा रहे हो? बेडरूम है यार ये मेरा। कोया? It's my bedroom, कोया। अरे? You can't do this. I'm sorry, मासी। अरे क्या कर रहे हो यार तुम? और तुम मुझसे पूछ यार, कैमरा इधर रूम में। कमाल। अब I'm sorry. Trust me. It won't happen. You better be careful about this. Don't worry. Please. Out, don't worry. I'm there. Out. जा रहे हैं ना यार। अब सी, मुझे तो खुद भी आइडिया नहीं था, but I'm sorry. अब यहीं खड़े रहेंगे? What is this यार? कू अगर रात में देखेगी ना, तो 100% उनके बेडरूम में जरूर जाएगी। हाँ यार, हम थोड़ा सा पहले लगा देते ना, तो हमें देख नहीं पाती। नहीं। That's not fair. उसका बेडरूम है वो। ओए होए, मोरालिटी के 14वें अवतार प्रबल शर्मा, कोर्स पूरा करके ना राम सेना ज्वाइन कर लियो तुम। अच्छा? Excuse me, everything is fair in love and filmmaking, ठीक है? अरे भाई, कोया मानेगी ही नहीं। तो कोया को बताएगा कौन? सुन, GoPro, हेलीकॉप्टर, careful. Who is he talking to? That is so freaky. Ah! Ah!
what you're doing to them? तुम्हारी इस फिल्म ने it's disturbing their personal lives for God's sake. उनके personal life का हमें क्या करना है कोया? अरे भाड़ में जाए. हम लोग तो यहाँ पे कुओं के लिए आए और तुम Stop lying विदु हाँ. Stop lying. तुम्हें पता है तुम क्या कर रहे हो? मुझे भी पता है. जब से तुमने footage देखी होगी ना. Footage? पागल हो गए हो तुम. कौन सी footage कोया? As if you don't know विदु. मासी वाली footage की बात कर रही हूँ मैं. क्या था उस footage में? कोया क्या था उस footage में? I don't understand why we're doing this. कोया तुमने ये फुटेज देखी? वो आदमी देखा? कोया वो क्या कर रहा था रात को 1 बजे वहां पे? Isn't it odd? Dude, I'm telling you that house is haunted. You know what? That's enough now. Stop it now. Okay. And Vidhu, this is not the way to make a film. Okay. Okay. अब 3 साल के कोर्स के बाद कोया जी हमें बताएंगी कि फिल्म मेकिंग कैसे होती है. प्लीज गिव मी अ ब्रेक कोया. यू नीड अ ब्रेक राइट विदु? यस. देन टेक अ ब्रेक. गेट लॉस्ट. पता नहीं whether I should say this to you or not, but I know Prabal, मुझे इस फिल्म के लिए हाँ ही नहीं बोलना चाहिए था. नहीं यार, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है. देख, विदु इज माई बेस्ट फ्रेंड और तू भी, लेकिन हमेशा से मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं क्यों कि तुम दोनों एक दूसरे से बहुत अलग हो यार. सी, आई नो कि विदु इज पैशनेट अबाउट हिज वर्क और पैशनेट होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम उन लोगों का साथ ना दो जिन्होंने हमेशा तुम्हारा साथ दिया और उनके इमोशन के साथ खेलो. आई पर्सनली फील इट्स रियली स्ट्रेंज. थैंक्स प्रबल. अरे यार, दिस इज नाइस ना. कहाँ गए थे? कहीं नहीं. प्रबल, अबे खोल. Is he sleeping with both of you? Huh? Morality. Ethics. Ethics. Huh? Huh? Ethics. तू बात करती है ना कोया? बोल. तू बोलती है ना? क्यों मौसा तू करती है ना? तू कल बात करो उससे. मौसा के साथ करती है ना तू? हाँ विधु, सोती है ना तू? बोल विधु. स्लीप विद हिम. हाँ विधु, कल बात करो. कल बात क्या? कल बात करना विधु. स्टॉप इट. व्हाट द हेल इज रॉन्ग विद यू विधु? चलो मोरालिटी. चलो विधु. जा रहा हूं मैं.
I'm going. चलो. Let's all अपनी morality. चलो विधु, क्या कर रहे हो यार? Your morality. विधु, talk to him or just get out now. Vidhu. I'll see to it. Get out. morality. I'm sorry. I'm sorry. कभी बात करने का मौका ही नहीं मिला। कोया ने बताया होगा कि वो और मैं पता है मुझे। नाइस। वैसे कोया उधर, आप इधर, मिस तो करते होंगे कोया को। हाँ आपको मिस करती है। वैसे अच्छी लड़की है कोया। रियली? इसकी तो यार विधु, वो कल रात को, I'm sorry यार। यार मेरी बात तो सुन। अरे विधु, उसमें मेरी क्या गलती है यार? तू नाराज क्यों हो रहा है? सुन, एक बार मेरी बात सुन ले, उसके बाद तू जो बोलेगा। भूतनी के, तू कोया के चक्कर में मत आ जाइयो। याद रखना बहन के, दो दो लौंडे एक साथ एक ही घाघरा नहीं पहन सकते, समझा? मातर जात। हाय। वो मौसा के इंसेस्ट वाली क्या बात कर रहा था विदु कल रात? मौसु, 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 आर यू ऑल राइट? क्या हुआ है मौसु? मुझे पता ही नहीं चला, मुझे पता नहीं चला कब कुहू नाव से निकलकर पानी में गिर गई। मैंने उसे बचाने की पूरी कोशिश की, सच कहता हूं मैं, सच कहता हूं मैं। मौसु प्लीज, अंशु को लगता है मैंने कोशिश नहीं की। कोई अपनी बच्ची को कैसे मरने दे सकता है? पापा मैं उसका,
आप मत सोचा कर उन सब के बारे में, प्लीज स्टॉप थिंकिंग. सॉरी. चेयर अप नाउ. आई एम सॉरी. चलो नीचे चलते, सब नीचे वेट कर. चलो उठो उठो चलो ना. यू नो व्हाट इज फ्रस्ट्रेटिंग, अंशु स्टिल थिंक्स कि मैंने कोशिश नहीं की. नहीं मौसू, वी ऑल अंडरस्टैंड यू. प्लीज अब ऐसा मत सोचा करो. मासी की भी सोचो ना, वो भी तो बहुत अपसेट है. एंड वी ऑल नो यू मिस गुरु सो मच. वी ऑल मिस हर. आप इतना अपसेट मत रहा करो ना मौसू, प्लीज प्रॉमिस मी. मौसू क्या कर रही मौसू? असू, What the hell? असू, I'm sorry about last night. कुछ कहा उसने? या शी इज अ मैच्योर गर्ल. आई स्पोक टू अस्मी. सी इट वाज जस्ट दैट आई वाज जस्ट ट्राइंग टू टीज विद यू. अच्छा ये जो मानव की सेक्स हैबिट चेंज हुई हैं, विदु ने जो रात को शूट किया था, आई सॉ द फुटेज दिस मॉर्निंग. आई वाज जस्ट क्यूरियस कि इस फुटेज में है क्या. पहले मानव का मन नहीं लगता था सेक्स में, लेकिन कल तुमने देखा वो मासी से हो रही थी और मानव और उसकी फिर वो साइबर सेक्स वाली. प्रबल, कैन वी प्लीज नॉट गेट देयर. हम इस बारे में बात नहीं करेंगे. विधु, तू गलत मत समझ यार. कोया सिर्फ तुझे टीस करने के लिए प्रबल को किस कर रही थी. एंड व्हाई इज दैट? क्योंकि वो चिड़ी हुई है तुझसे. लिसन, शी फील्स कि तू उसकी मौसी और मौसा की पर्सनल लाइफ में कुछ ज्यादा ही इंटरफेयर कर रहा है. पर मैं तो सिर्फ सच के लिए कर रहा हूं ना. अगर ऐसा डायरेक्टर मुझे लगता है और जनरली मुझे लगता है कि कुहू की इस कहानी की असली जड़ अंशु और मानव है, तो मैं क्या करूं बता. एंड आई फील कोया और मानव के बीच में कुछ है, जरूर कुछ है. आई डोंट नो, मुझे ये आई डोंट नो तू इसे कैसे लेगा, बट I
आई वेंट टू कोया'स रूम और शी वॉज इन द शावर. उसका फोन बजा. मानव का मैसेज था. आई मीन इट वॉज अ मैसेज और मैंने जस्ट आउट ऑफ क्यूरियोसिटी देख लिया. सो क्या था उस मैसेज में? यार कुछ अजीब सा था. इट रेड समथिंग लाइक रोजेज आर रेड वायलेट्स आर ब्लू डू यू मिस द पेन आई गेव यू. चलता है रोजा. क्यों? मुझे कुछ लोगों से मिलना है और प्रबल की जगह तू कैमरा ऑपरेट करेगी. प्रॉमिस यू डोंट हैव टू टेल दिस टू कोई और प्रबल. ओके यार. ओके ओके फाइन. या चलो. Are you mad? Koya aur Manav ka? But Sara, I was there. No, I can't believe it. Manav is like a father to Koya. Believe me, Sara, I was there. Maine khud, I've seen it. Ek second. Jaise pehle kabhi Manav ne cigarette ko haath tak nahi lagaya. But after his accident, he started smoking. But smoking ka possession se kya lena dena hai, Sara? He used to hate smokers. Kisko phone kar raha hai? I am. I got it. Very good. सीता माता वीडियो गेम खेल रही है. व्हाट एन इंटरेस्टिंग शॉट दैट वुड बी. कौन सा गेम खेल रही बेटा? द प्रिंसेस एंड द वॉरियर. प्रिंसेस एंड द वॉरियर. वेरी क्लोज. हमारी रामलीला में जो बंदा राम का रोल करता है ना, वो भी वॉरियर है सर. क्या है, हर साल हमारी सीता बदल जाती है और वो हर साल नई सीता के प्रेम में पड़ जाता है. लेकिन उसे प्रपोज आज तक सिर्फ सूरपनखा ने किया है. नहीं जी. सर, अगर मानव को किसी ने पोजेस किया है तो उसे अपनी बेटी कैसे दिखाई देती है? कोई जरूरी नहीं है कि आपके अंदर जो जो इंसान है वो ऐसा ऐसा नंगा नाच करे कि आपकी आंखों को देख के लगे कि भाई इसके ऊपर तो कोई चढ़ा हुआ है. ये जो आपके अंदर है ना, सामने आने से डरता है. क्या है वो तो मर चुका है ना, और अब वो आपकी बॉडी में घुस गया तो वो तो मजे उड़ा रहा है. हाँ, कि उसको मरने के बाद भी एक बॉडी मिल गई जिंदगी जीने के लिए, तो वो किसी का ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट करना क्यों चाहेगा? क्या सोच रहे हैं?
यार कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये सारा ये आयाम। अगर इनकी बात माने तो सब क्लियर। कुहू का दिखना ये उस आदमी का नाटक है जो मानव के अंदर घुस गया है और वो खुद सामने नहीं आना चाहता है। कुहू, सिगरेट, सेक्स, ऑल क्लियर मिस्ट्री सॉल्ट। लेकिन कोया, कोया ऐसा क्यों बिहेव कर रही है? कैसा क्यों कर रही है? वो अपने कपड़े ठीक करती हुई मौसा के कमरे से बाहर निकलती है। क्या कर रहे थे दोनों कमरे में? लेकिन वो मेरे साथ कुछ शेयर नहीं करती। एंड देन शी किसेस माय बेस्ट फ्रेंड विद हु? दिमाग खराब हो गया था उसका? कहता हूँ इंसेस्ट है उसका मौसा के साथ। अरे लड़कियां ऐसी ही होती हैं यार विधु, दे नेवर टॉक अबाउट दीस थिंग्स। घंटा मी एंड कोया, यू नो इट वेरी वेल, वी शेयर ईच एंड एवरीथिंग, एट लीस्ट यूज्ड टू। नाराज है? अच्छा एक बात बता, सच सच बताना, कभी कुछ छुपाया मैंने तेरे से? कोई भी वट एवर इट इज, कुछ भी बात है मैंने तेरे से आज तक शेयर की है और तूने भी की है, तो फिर आज क्यों? कम टू द पॉइंट विदो। देख मानव, आई मीन ये मौसा के साथ जो कुछ भी है तेरा, तू बता सकती है मुझे? यू कैन शेयर इट विद मी, बता दो, ट्रस्ट मी आई विल फॉरगिव एवरीथिंग। कोई आप तू तो जानती है आई लव यू है ना, और यू नो मेरे लिए आवर रिलेशनशिप मैटर्स द मोस्ट। तो देख मैं नहीं चाहता कि हमारे रिलेशनशिप में ना कोई भी सीक्रेट, कोई भी सीक्रेट हमारा रिलेशनशिप खराब नहीं करना चाहिए। इट शुड नॉट बी इन बिटवीन अस। तो यू नो व्हाट, यू आर सिक विधु। I am sick. I am sick. और साला उसका क्या, तेरा मौसा? हाँ? तुझे क्या लगता है मुझे कुछ पता नहीं? I don't know anything, right? साला इधर उधर मुंह मारते फिरता, पूरा चिट्ठा निकाल के रखा उसका मैंने। Freaking sick. Koya, what happened? Koya, is everything okay? Koya. कोया, अभी अभी जो विधु ने कहा रूम में मौसा के बारे में, क्या वो? प्रबल प्लीज, आई डोंट वांट टू आंसर यू ऑन दिस। मुझे विधु की फिल्म की एक और कैरेक्टर नहीं बनना है, दैट्स इट। क्या तुम मुझे सिर्फ यूज कर रही हो अपनी और विधु की लड़ाई में? यू नो हर वक्त अपने साथ फोन को कैरी करना, मैसेजेस आए तो उसे डिलीट कर देना, चैट करना हो तो कमरे का दरवाजा बंद कर देना, थिंग्स लाइक दैट। तुम्हें ये सब पता था तो तुमने हमसे ये सब शेयर क्यों नहीं किया? क्योंकि प्रबल ये सब हमारी फिल्म के लिए इंपॉर्टेंट नहीं था।
और जहां तक मानव की अफेयर की बात है, आई एम टेलिंग यू, एक्सीडेंट के पहले तक वो ऐसा नहीं था. ही वॉज अ वन वुमेन मैन. एक्चुअली कुछ दिनों पहले हम मानव के साइकेट्रिस्ट से मिले. उसने हमें बताया कि उसका पहाड़ी से गिरना एक्सीडेंट नहीं था. इट वॉज अ सुसाइड अटेम्प्ट. व्हाट? सुसाइड? बट आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट इट. ऐसा लगता है कि उस तरफ चले जाओ तो वंडरलैंड शुरू हो जाएगा. सब कुछ शांत हो जाएगा. कोई झंझट नहीं वहां, कोई दुख नहीं, है ना? कभी कभी इच्छा होती है कि अगर मैं मरूं तो इसी जगह आके मरूं. I'm sorry. वो उस दिन रात में. But we completely agree with you. अब मिट्टी. एक सवाल था. आप ये yeah. आप लोगों का फार्म हाउस काफी खूबसूरत है, तो आप लोग आते होंगे यहाँ पे अक्सर? आई मीन कुछ खास सिग्निफिकेंस रही होगी इस जगह की आप लोगों के लिए? हाँ, मानो को ये जगह बहुत पसंद है. मैं वहां जाके प्रार्थना करता हूँ. इबादत. कहता है whenever he comes here, he feels recharged. कुछ तो बात है उस जगह में. He calls it his magic land. मेरी प्रार्थनाएं, मेरी इबादत, मेरे सपने कभी पूरे नहीं होते. ऐसा कभी हुआ नहीं. पर वहां जाके लगता है कि कैसे सपने, कैसी मन्नतें. क्यों चाहिए सब? हाय हाय, प्लीज कम, प्लीज कम. या हाय हाय. इट्स मी. या ओके. आपके हस्बैंड नहीं आए? वो थोड़ा अच्छा ही हुआ नहीं आए. मेरे लिए अच्छा हुआ. प्लीज बी सीटेड, प्लीज हैव अ सीट. कह ही झूठी पूरी बात तो बनाई, ते प्रिय तुम ही करुई मैं माई. हम हूं कह भी अब ठकुर सुहाती, ना ही तो मौन रहब दिन राती. मंथरा कहती है कैकई से कि जो सब मीठी मीठी सुननी हो तो फिर चुप ही रहना अच्छा. बोलूं आगे? ओके.
वो उस दिन जब मानव गिरा था पहाड़ी से, उस दिन आप लोगों के बीच झगड़ा हुआ था। हुआ था, झगड़ा हुआ था। अंशु, मैंने कोशिश की थी। कोशिश? I'm tired of this word कोशिश। कहाँ है तुम्हारी कोशिशें मानव? I can't see them. You're always in your dream world, मानव. Do you even realize that? My cuckoo died that day, मानव. You're a failure. You've been a failed father. You've been a failed husband. And you don't even have an idea कि तुम्हारे जैसे इंसान के साथ रहना क्या होता है। और फिर मानव आपको छोड़ के पहाड़ी की ओर चल पड़ा। ये सच नहीं है। कही ही झूठी पूरी बात बनाई, ते प्रिय तुम ही करुई मैं माई। दिस इज नॉट ट्रू। दिस इज नॉट ट्रू। दिस इज ट्रू। अगर मानव पहाड़ी से एक्सीडेंटली गिरा होता तो उसकी सोल कमजोर नहीं होती। वो मरना चाहता था। That's not true. वो मरना चाहता था क्योंकि उसकी आत्मा कमजोर थी। और ये जिसने भी उसे पजस किया है, ये वही आदमी है जो उसे मरा वहां हॉस्पिटल में। That's not true. Anshu. Anshu? That's not true. Shh. मानव को अधमरी हालत में रामजे हॉस्पिटल लाया गया। डॉक्टर्स ने तो जवाब ही दे दिया था, लेकिन वो जल्दी ठीक होने लगा। रामजे हॉस्पिटल जाइए, आपके सवालों के जवाब वहां इंतजार कर रहे हैं। Excuse me. उस रात 3 लोगों की मौत हुई थी। पहले थे राजेश पंत, वो काफी समय से एज 47 और हॉस्पिटल में एडमिट थे। गलत ट्रीटमेंट की वजह से एलर्जिक रिएक्शन हो गया, जिसकी वजह से उनकी अकस्मात मौत हो गई। दूसरा पेशेंट था इशरत खान, एड्स। हमें तो पहले पता ही नहीं लगा। जब हमने उन्हें डॉक्टर साहब को दिखाया तो पता चला कि वो HIV पॉजिटिव थे। उनके बाल झड़ने लगे, उनकी स्किन भी खराब हो चुकी थी और लास्ट स्टेज थी। और तीसरे थे अभय बिष्ट, 41 years। बहुत अच्छे से जानती थी मैं उन्हें, एकदम बच्चों जैसा फेस था। यहाँ मल्लीताल में एक पेट्रोल पंप भी है उनका। पता है, एक बार तो मेरी लूना फुल करा के बोले, आज मैं बहुत खुश हूँ, पैसे नहीं लूंगा। पता नहीं इतने अच्छे इंसान का मर्डर किसने और क्यों किया होगा।
गाइस आई थिंक कि अगर मौसा को किसी ने पजेस किया होगा तो वो अभिवृष्टि होना चाहिए, राइट? क्यों? क्योंकि उसका मर्डर हुआ था एंड दे से दैट जिसकी अननेचुरल कॉज से डेथ होती है उसी की आत्मा भटकती है. पॉइंट. लेकिन मौसा को ही क्यों पजेस किया? आई मीन हॉस्पिटल में और भी तो लोग होंगे ना. गुड क्वेश्चन. मौसा को ही क्यों? क्या पता उनका बेड आसपास हो. हाँ, आत्मा का तो आलस आता होगा ना चलने में, इसलिए जो उसे आसपास देखा उसमें घुस गई. यार तू हर बात को फॉरगेट इट. एक काम करते, मौसी से ही पूछ लेते, हो सकता है वो लोग अभिविश को जानते हो. चले. तुम लोगों का ना दिमाग खराब हो गया है. द ओनली थिंग यू ऑल केयर अबाउट इज दिस फ्रीकिंग फिल्म, राइट? तुम चाहते क्या हो विदु? अरे डोंट यू इवन केयर अबाउट द फैक्ट कि तुम लोग किसी के इमोशंस के साथ खेल रहे हो? यार मेरे मौसा मौसी है वो लोग. एक्सक्यूज मी, हम लोग ना सिर्फ अपना काम कर रहे हैं. कोई शौक नहीं हमें किसी को फालतू में स्ट्रेस देने का. और दिमाग ना तुम्हारा खराब हो गया. बहुत दिनों से नोटिस कर रहा हूं मैं, बात बात पे शुरू हो जाती हो तुम. आखिर चाहती क्या हो तुम? तुम क्या चाहते हो? परेशान करके रखे हो मेरे मौसा को. मार डालोगे क्या उनको? उनको भी मार दो, मुझे भी मार दो. लो. तेरी पूरी फैमिली में ही प्रॉब्लम है. एक से एक बढ़ के नमूने भर रखे हैं. तुम्हें थोड़ा अजीब लगेगा. पता नहीं मुझे तुमसे कहना चाहिए नहीं. कोया, आई लव यू. आई हैव ऑलवेज लव्ड यू. असु, असु गुस्सा है? असु. गुस्सा है? Is that bloody camera of yours on? यार क्या हो गया तुझे, बता तो सही. तू कोया से पूछ रहा, वो है ना तेरी फिल्म की हीरोइन. अबे यार देख, तुझे याद है तूने कहा था मैं स्मार्ट गया, राइट? तो अगर मैं स्मार्ट हूं तो मैं तुझे छोड़कर कोया को हीरोइन क्यों बनाऊंगा? अरे यार, शी स्टडिंग माइक्रोबायोलॉजी, गॉड नोज व्हाट दैट शिट मींस. और तू तू पढ़ रही है फिल्म मेकिंग. देख तू क्यूट है, टैलेंटेड है, कल को फिल्म बनाएगी, मुझे काम देगी. तो मैं तुझे छोड़कर उसे हीरोइन क्यों बनाऊंगा? तो क्यों घूमते हो तुम रात रात भर उसके साथ? यार मेरी फिल्म के लिए और क्यों? क्या फंडा है तुम्हारी फिल्म का? Why am I the last one to know everything? देख, चल, सुन सुन सुन, इधर देख, फिल्म छोड़, हमारे फंडे की बात करते हैं. Do you love me? Do you? I like you in every way. You like me. You like me. Back off, Prabal. Teri aankhon mein hai, beta. You are in love with Koya. Listen. Listen, I don't love her. विदु और रश्मि अपनी खोज में उस पुलिस वाले से मिले जिसने अभय बिष्ट का केस इन्वेस्टिगेट किया था, और भी कुछ लोगों से मिले जो अभय बिष्ट के करीब थे. सबकी उसके बारे में अलग अलग राय थी. अब मुझे हर पल इस बात का एहसास होने लगा था कि मैं
इन्हें यहां लाकर बहुत बड़ी गलती कर चुकी थी। तो फिर उसको किसी ने मारा क्यों? किसी ने इस पत्थर से सर फोड़ दिया था इसका। जब एक अच्छे आदमी का मर्डर होता है तो सबसे पहले उसकी पर्सनल लाइफ देखनी चाहिए। पुलिस वाले ना ऐसे ऐसे सवाल पूछे ना, यू वुड बिलीव कि मीरा किसी और के साथ, आई मीन कम ऑन। लेकिन हाँ, उनकी एक बहुत ही अनोइंग हैबिट थी, हिज स्मोकिंग। ही हैड अ यूनिक स्मोकिंग स्टाइल। जरा अपनी सिगरेट देंगे प्लीज आप? ओके हियर। बड़ा मजा आता था उन्हें ऐसे पीने में। अच्छा, अभय की डेथ के बाद क्या कभी आपने उन्हें अपने आसपास महसूस किया? What? Vidhu, enough. Prabal, pack up. Back up? Ask me. No more shoot now. Vidhu, I... Thank you very much for your time. We are really sorry. Okay, should I stop shooting? Vidhu, hath chodo mera. Excuse me? What the hell you think you're doing? What the hell are you doing? This is my film. I'm taking the interview. Who the hell are you to interrupt in this? Who the hell am I? Yes, who the hell are you? You be in your limits, understand? You be in your limits! Vidhu, don't touch me! Be in your limits! विदु मेरी बात तो सुन यार, तू ऐसे कैसे जा सकता है यार फिल्म छोड़ के? हो जाता है यार गुस्से में, छोड़ना। बैंड के टके फिर से दिखाना तू ये अपनी दुकान के साथ, तो साले तेरे को भी तोड़ूंगा और तेरी दुकान को भी। चल तैयारी कर, दिल्ली जा रहे हम लोग। चलना नहीं है, यही रहना है कोया के साथ। चलो चाहे रुको, आई डोंट गिव अ डैम एनीमोर। फ्रॉड साला, तेरे जैसा फ्रॉड मैंने आज तक नहीं देखा प्रबल। डू यू लव मी माई फुट? कोया, सब लोग जा रहे हैं और मैं भी। ठीक है कोया, फिर मिलते हैं दिल्ली में। वैसे आई नो यू डोंट लव मी एंड आई एम नॉट ओके विद इट, एंड आई लव यू। And I know you're not okay with it. Prabal. Can I kiss you? Butterscotch girti upar se नीचे छप्पन तालों का काम, हवा चले बगुले जैसी ऊपर अमलदास के छाव। सुन लड़की, सुन सुन लड़की, सभी मौसम आते हैं, दबे पांव दबे पांव दबे पाँव दबे पाँव।
मैं सारा के घर जा रही हूँ, शाम को मिलते हैं ओके? वो आपकी बॉडी में घुस गया, वो तो मजे उड़ा रहा है उसको मरने के बाद भी। पहले खाना खा लेते हैं। ओ, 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 ओ,